हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल फ्राइड वंस में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही लाजवाब सब्जी का रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कि है आलू और भिंडी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए हम भिंडी को बनाना शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने लिया है 1 केजी लेडी फिंगर, मतलब कि भिंडी मैंने काट कर रखा हुआ है। उसके बाद मैंने लिया हुआ है 3 से 4 मीडियम साइज़ के आलू, हरी मिर्च, 3 से 4 कलियां लहसुन की ली हुई है, और मैंने लिया है बारीक कटा हुआ प्याज। उसके बाद मैंने कढ़ाई पर थोड़ा सा तेल लिया हुआ है। देखिए फ्रेंड्स, मैंने गैस ऑन कर लिया है। मैंने बिल्कुल थोड़ा सा तेल लिया है। जब हमारा तेल गर्म हो जाए तब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा, 1 टीस्पून जीरा हम इसमें ऐड कर देंगे। जब हमारा जीरा चटकने लगे तब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने लहसुन काट कर रखा था, उसे हम इसमें डाल देंगे। देखिए, मैंने लहसुन की जो कलियां काट रखी थी उसे डाल दी है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च को ऐड करने के बाद हम इसमें डालेंगे कटा हुआ ऑनियन, जो हमने पहले ही चॉप्ड करके रखा हुआ था। फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए ताकि जो हमारा प्याज है वो अच्छे से भुन जाए। इसे अच्छे से चलाते रहिए चम्मच की हेल्प से। इसे बार बार चलाते रहिए ताकि वे एक साइडेड ही नहीं पके। देखिए, हमारा जो प्याज है वो क्रिस्पी हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे आलू, जो मैंने काट कर रखा हुआ था। इसके बाद इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर इसे हम 3 से 4 मिनट अच्छे से पकाएंगे ताकि जो हमारा आलू है वो पक जाए अच्छे से। इसे बीच बीच में चलाते रहिए फ्रेंड, ताकि जो आलू है वो चिपके नहीं। देखिए, ये हल्का हल्का पकना शुरू हो गया है। इसे हम मिक्स करते रहेंगे बीच बीच में। देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो आलू है वो पक चुका है। आप चाहे तो इसे प्रेस करके भी देख सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे भिंडी को। हमारी भिंडी बिल्कुल सूखी हुई है, इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं है, इसीलिए बहुत ही क्रिस्पी और अच्छी बनेगी। क्योंकि अगर हमारी भिंडी में पानी रह जाता है तो ये थोड़ी चिपचिपी सी बनती है। इसे आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसे बीच बीच में चलाते रहिए। देखिए, इस तरीके से आप इसे चलाते रहिए। देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो भिंडी है वो हल्का हल्का पकना शुरू हो गया है। इसे आप मिक्स करते रहिए ताकि ये चिपक ना जाए नीचे से। बिल्कुल इस तरीके से इसे पकाते रहिए। देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो भिंडी का सब्जी है वो हल्का सा पक चुका है। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि मैंने अभी डाला हल्दी का पाउडर, 1 टीस्पून आप इसमें हल्दी ऐड कर कीजिए। उसके बाद डालिए धनिए का पाउडर। मैंने इसमें 1 बड़ा टीस्पून धनिए का पाउडर डाला हुआ है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, 1/2 टीस्पून। आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि मैंने पहले ही हरा मिर्च डाला हुआ है। इसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। देखिए, मैंने अच्छे से मसालों को भिंडी में मिक्स कर लिया है और इसे थोड़ी देर तक हम इसे पकाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो भिंडी है वो पक चुका है। इसके बाद हम इसमें नमक डालेंगे। नमक हमारे स्वाद अनुसार होगा, जितना आप जैसा नमक आप चाहें वैसा डाल सकते हैं। आपके स्वाद अनुसार नमक आप इसमें ऐड करें और अच्छे से भिंडी को मिक्स कर लें ताकि जो नमक है वो चारों तरफ अच्छे से फैल जाए। देखिए, हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। नमक डालने के बाद इसे 2 से 3 मिनट तक फिर से भिंडी को अच्छे से हम पकाएंगे।
देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो भिंडी आलू की सब्ज़ी है वो बिल्कुल तैयार है और ये बहुत ही यम्मी और टेस्टी नज़र आ रहा है। देखिए हमारा जो भिंडी आलू वो बिल्कुल अच्छी तरीके से पका हुआ है फ्रेंड्स। देखिए इसे हम रोटी चावल किसी के भी साथ खा सकते हैं। कई लोगों को भिंडी पसंद नहीं होती है, पर इसे इस रेसिपी के बाद वो बहुत अच्छी लगने लगेगी। आप इसे ज़रूर ट्राई करें और पसंद आए तो लाइक भी करें। थैंक यू फ्रेंड्स फॉर वॉचिंग माय चैनल। थैंक यू सो मच।